अस्सलाम वालेकुम सर। जैसे कि ये हमारी एंट्रेंस है स्प्रिंग्स अपार्टमेंट्स कनाल रोड की, और सामने आप बिल्कुल देख रहे हैं कि ये बाहर इसके बिल्कुल ये जो कंटेनर खड़ा है इसकी बैक साइड पे ट्रैफिक जा रही है। ये कनाल रोड है और इसके इंटर होते साथ ही हमारे ये ब्लॉक 1 है जो कि आलमोस्ट 2 से 3 महीने के अंदर इंशाल्लाह ताला पोजेसन दे दी जानी है। ये हमारा ब्लॉक 2 जिसकी इंशाल्लाह ताला अप्रैल मई तक पोजेसन दे दी जानी है, एक्सपेक्टेड है इंशाल्लाह ताला इस टाइम के अंदर हम लोग इसकी पोजेसन दे देंगे। और ये टोटली सामने जो आपको नज़र आ रहा है जहाँ पे इस टाइम एक ट्रक खड़ा हुआ है, यहाँ पे ये मैं थोड़ा जूम करूँ, यहाँ पे ये इस जगह पे ये हमारी यहाँ पे आर्टिफिशियल लेक्स आनी है, सिटिंग एरिया, जॉगिंग ट्रैक्स, ये सब कुछ यहाँ पे आने हैं। और साथ में ये फ्रंट साइड पे जो आपको सारा नज़र आ रहा है ये ब्लॉक 4 है अपना, जिसके अंदर 3 बेसमेंट्स है वो रेडी हो चुकी हैं और साथ में 4th फ्लोर तक लेंटर बन चुका है। और इस जगह पे ये हमारा बैक साइड पे आपको नज़र आ रहा होगा, ये जो साइड ये वाली साइड हमारी ब्लॉक 3 की है। और इसी तरह ये जो आप देख रहे हैं जो गहरा खड्डा है यहाँ पे, ये असल में हमारा ब्लॉक 5 है जिसके अंदर हमने अपना रॉयल क्लब जो है वो बनाना है। बेसमेंट में टेम्परेचर कंट्रोल स्विमिंग पूल, और इस टाइम आप कंस्ट्रक्शन का काम देख रहे हैं। हमारा काम यहाँ पे नहीं रुका हुआ, कंस्ट्रक्शन का काम यहाँ पे बड़ा हाई स्पीडली चल रहा है। और साथ में ही इसी के ऊपर इसी जगह पे ये ब्लॉक 5 में यहाँ पे ऊपर हमारे 8 फ्लोर तक ये बिल्डिंग बनेगी और यहाँ पे 8 फ्लोर तक की स्टूडियो अपार्टमेंट्स हैं। एक यहाँ पे स्टूडियो अपार्टमेंट्स है और एक ये आप बैक साइड पे बिल्डिंग देख रहे होंगे ब्लॉक 4 की, यहाँ पे स्टूडियो अपार्टमेंट्स हैं। ये दोनों ब्लॉक्स ऐसे हैं जहाँ पे हमने डिफरेंट बिल्कुल अलग सबसे स्टूडियो अपार्टमेंट बनाए हुए हैं और इसकी डिमांड भी ज़्यादा है और लोग इसे बड़ा अच्छा ही फीडबैक आ रहा है लोगों का। इस जगह पे सारी जगह पे हमारी आर्टिफिशियल लेक्स, जॉगिंग ट्रैक्स, ये सब कुछ हमारा इस सेंटर पॉइंट पे बन रहा है। हमारा सेंट्रल कोर्ट यार्ड जो हम अक्सर आपको बताते हैं वो यहाँ पे है, सेंट्रल कोर्ट यार्ड। तो आप ये देख सकते हैं कंस्ट्रक्शन का काम बड़े ही स्पीडली हो रहा है हमारे। इंशाल्लाह ताला पूरी कोशिश है जिस तरह हमने अपना पहला प्रोजेक्ट लोगों को डिलीवर किया उस तरह इसको भी टाइमली हम डिलीवर कर दें और इंशाल्लाह ताला। और ये आप ब्लॉक 1 का बैक साइड व्यू आप देख सकते हैं। और ये आ गया ब्लॉक 3।